से ए मुजाहिदो जहां का सबक है। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم starting with the name of Allah who is the most merciful and the most beneficent who is the creator of this universe and the master of life and death honorable commandant askari cadet college Karar Kahar deputy commandant respected faculty members DA staff and my dear cadet fellows assalamu alaikum and good morning Good morning, everyone. I, Cadet Murtaza Anwar, standing in front of you to present this beautiful and glorious morning assembly program regarding Kashmir Day. As you all know that we are proud Muslims and Muslims start their each and every activity and every day with the great and holy name of Allah Almighty. So I request Cadet Huzaifa from Matric class to please come on stage and recite some beautiful verses of Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فادخلي في عبادي وادخلي جنتي آمنت بالله صدق الله العظيم جزاك الله After the name of Allah, we must take the name of our Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam. So, for that, I would like to request Cadet Tanveer Ilahi from class first year to come on stage. Salallahu alayhi ka ya رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مجھے خطا کا رسا
انسان مدینے میں رہے مجھ خطا کا رسالہ انسان مدینے سرکار کا مہمان مدینے میرے رے مجھ خطا کا رسالہ دور رہ چھوڑ آیا دل و جان یہ کہہ کر عزم چھوڑ آیا دل و جان یہ کہہ کر عزم سرکار کا مہمان مدینے میرے مجھ خطا کا رسا سبحان اللہ. Now, Karen Muzammil from class first year is requested to come on stage for a message of the day. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Message of the day is, life is like a bicycle. To keep yourself balanced, do not stop moving. Zindagi ek cycle ki tarah hai. اگر آپ کو خوشحال اور متوازن زندگی گزارنی ہے تو اس میں محنت کرنا کبھی مت چھوڑیے. بقول شاعر, محنت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا, محنت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا, وہ کون سا اگتا ہے جو وہ ہو نہیں سکتا. شکریہ. As you know, a sports ground is a place where two teams come face to face in a one-on-one match. One team takes the victory and the other leaves with nothing. Same was the scenario on 27th of January 2020 when a team from class first year took a one-on-one match against a team of class second year in a cricket match on that pitch. The Shaheens of class second year showed their ability and took a wonderful victory against first year.
So first of all, I would request the parade commander along with the table party to bring the trophy of cricket tournament 2020. Again, requested to please come forward and bring the trophy of cricket tournament 2020 on the stage. Now, I would like to invite the wing commander and the captain of the winning team, a Shaheen of class second year, Cadet Zishan Rahman, to come on stage and receive. Say something? Dono at the Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. सबसे पहले तो मैं शुक्र अदा करूंगा उस पाक जात का जिसने मुझे इस काबिल बनाया और उसके बाद जिस मुकाम पर आज मैं खड़ा हुआ हूं ये मेरे मां-बाप की और मेरे सज्जा करम की दुआएं हैं इनके बगैर मैं कुछ भी नहीं था ये मेरे लिए बहुत बड़े एहसास की बात है कि मैं अपने कॉलेज के कमांडर कर्नल मोहम्मद सईद साहब से अपने मेहनत का सिला हासिल कर रहा हूं
और चूंकि हम कैडेट्स हैं तो हमें इस बात से कोई गर्ज नहीं कि जीत किस क्लास की हुई है, सेकंड ईयर की हुई है या फर्स्ट ईयर की हुई है। हमें गर्ज इस बात से है कि जीत अस्करी कैडेट कॉलेज की हुई है। और मैं शुक्रिया अदा करूंगा अपने हम जमातों का, खुसूसन अपने दोस्तों का कि जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया, और कर्नल मोहम्मद सईद साहब का कि जिन्होंने अपना कीमती वक्त मुझ पर सर्व किया, और प्रिंसिपल मलक मोहम्मद शरीफ साहब का कि जो के क्रिकेट मैच के दौरान भी मुझे दाद देते रहे। आखिरी और सबसे अहम बात, वो शख्स जिसकी सपोर्ट, कोचिंग और हौसला अफजाई की वजह से आज मैं यहां तक पहुंचा हूं, मैं चाहता हूं कि वो शख्स मेरी इस अचीवमेंट के साथ मेरे हमराह खड़ा हो। मैं चाहता हूं कि कमरान साहब प्लीज आप स्टेज पर आए और मेरे हमराह इधर खड़े हो, क्योंकि आपके बगैर ये नामुमकिन था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स टू ऑलमाइटी अल्लाह एंड देन कंग्रेचुलेशंस टू ज़िशान रहमान ऑन विनिंग ट्रॉफी। ये सब क्रेडिट मैं अपने डियर कमांडेंट कर्नल मोहम्मद सईद साहब और प्रिंसिपल इंजीनियर मलक मोहम्मद शरीफ साहब को दूंगा, जिन्होंने हम लोगों को ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया है कि हम इस टैलेंट को पॉलिश कर सकें और फ्यूचर पाकिस्तान के लिए बेहतर से बेहतर अपनी सलाहियतों को सरंजाम दे सकें। मैं बहुत ज्यादा मशहूर हूं अपने डियर कमांडेंट और इंजीनियर प्रिंसिपल मलक मोहम्मद शरीफ साहब का, जिन्होंने इतना माहौल जो है वो प्रोवाइड किया हुआ है कि हम तालीम के साथ साथ बच्चों की फिटनेस के ऊपर भी तवज्जो दे रहे हैं। लास्ट टाइम जब हमारा मैच हुआ था, एक टूर्नामेंट हुआ था कैम्ब्रिज कॉलेज से और कैंट कॉलेज चकवाल से, तो हमने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, लेकिन उसके बाद एक मैच आने की वजह से जिशान थोड़ा सा परेशान हो गया था। लेकिन मैंने उसको ये कहा कि बेटा देखें, जब कामयाबी हासिल करनी है तो नाकामी जो है वो उसकी पहली सीढ़ी होती है, और पहली सीढ़ी को अबूर करके आप कामयाबी को हासिल करेंगे। तो उसके बाद इसने ये मेरे से वादा किया, अपने अल्लाह से वादा किया कि सर मैं कुछ करके दिखाऊंगा। तो मैंने कहा कि बेटा नाकामी के बाद आप अपने आप को प्रूव कर सकोगे, और ये नाकामी या जो कामयाबी के अंदर जो थोड़ी सी रुकावट बनती है चीजें, ये इंसान को ऊपर लेकर जाती हैं, और आज इसने ये प्रूव कर दिया। मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला इसको तमाम फील्ड्स में और ज्यादा कामयाबी दे और आप सब बच्चों को कामयाबियां दे। आमीन। National anthem is the pride and dignity of every independent nation. So, the college captain, Cadet Abu Bakr, is requested to order the cadets to stand at attention in respect of the national anthem. Thank you.
Now, before ending this morning program, I would like to invite the commandant of Askari Cadet College, Karan Kahar, to express his feeling on this occasion. Front! Osud! Bosh! Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. सबसे पहले तो जो परेड आपने मुझे दिखाई है और ये टेबल लाए हैं जो बच्चे उनकी ड्रिल बहुत सुपर किस्म की थी इन सब बच्चों को ये ताली और शाबाश और डीएच साहब के लिए स्पेशल जो इन्होंने बिल्कुल कम वक्त में आपको इतना आला तरीके से तैयार किया हुआ है कि ये जो आपने परेड शो की है ये पीएमए के कैडेट्स के मुकाबले की है माशाल्लाह तो मुझे बड़ी खुशी है कि आप लोगों को कोई भी मैं काम दूं मुझे अभी इत्माद है और चंद दिनों में इंशाल्लाह ताला उसको एक बेहतरीन तरीके से आप परफॉर्म करने के काबिलियत रखते हैं ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है कैडेट कॉलेज की कैडेट कॉलेज के अंदर तालीम के साथ साथ फिजिकल फिटनेस का मियार और डिसिप्लिन का मियार आला होना ज़रूरी है गेम में हार जीत होती रहती है उसकी परवाह नहीं करनी हमारा जो बेसिक एम है कैडेट कॉलेज के अंदर कि जो फिजिकल फिटनेस का मियार है तमाम बच्चों का चाहे वो जूनियर मोस्ट क्लास के हैं और सीनियर मोस्ट के हैं वो टॉप क्लास होना ज़रूरी है और साथ स्पोर्ट्स की एक्टिविटी भी इतनी अहमियत की हामिल है जितनी की एजुकेशन क्योंकि स्पोर्ट्स के अंदर जो लीडरशिप क्वालिटीज हैं वो स्पोर्ट्स के अंदर इनकलकुलेट होती हैं इंसान के अंदर वो थ्रू गेम्स जब स्पोर्ट्स खेलता है उसकी वजह से उसको कभी नाकामी उसका सामना करना उसके अंदर वो कैपेबिलिटी आती है कि जब वो नाकामियों का सामना करता है तो फिर उसको कितने सब्र तहम्मुल के साथ उसके सिचुएशन को कबूल करके और कामयाबी की तरफ कदम रखना होता है फिर वो और मेहनत करता है ताकि वो कामयाबी भी ज़िंदगी में हासिल करे फिर स्पोर्ट्स के अंदर कई दफ़ा ऐसे मौके आते हैं कि एक प्लेयर सही नहीं खेल रहा होता तो जो कैप्टन है वो अपना टेम्परामेंट लूज भी कर देता है या बच्चे को ये एक ट्रेनिंग मिलती है कि टेम्परामेंट को कैसे कंट्रोल करना है डिसिप्लिन कैसे पैदा करना है टीम के अंदर और उनके अंदर एक स्पिरिट ऑफ विनिंग फॉर द ऑनर ऑफ द कॉलेज फॉर द ऑनर ऑफ द टीम वो स्पिरिट इनकल्केट करना वो भी बहुत ज़रूरी होता है जो कि बच्चे को बाद में ज़िंदगी में ये काम आता है और स्पोर्ट्स के अंदर जीतने के लिए आखिरी लम्हा तक टीमें आपस में जोर लगाती रहती हैं और पूरी एनर्जी के साथ खेलती हैं इसमें डिटर्मिनेशन और विल पावर आता है और विनिंग क्वालिटी आती है कि कैसे जीतना है वो चीज़ें आती हैं तो इस साल जो हमारा पिछला साल गुजरा है इसमें हमारा टूर्नामेंट भी हुआ उसमें सबसे अच्छा डिसिप्लिन का मुजाहरा जो दिखाया गया वो अस्करी कैडेट कॉलेज के बच्चों ने दिखाया इसका क्रेडिट बच्चों को भी जाता है और ओवरऑल जो आपके उस्ताज़ इकराम जो आपके टीमों के इंचार्ज थे और कंडक्ट करवा रहे थे आपको मैचेस उनकी डायरेक्शन वो भी इसमें शामिल थी उनको भी मैं शाबाश देता हूँ और आप बच्चों को भी शाबाश देता हूँ मेरा सर फख्र से बुलंद हुआ कि हमारे कॉलेज में किसी ने कोई चीटिंग नहीं की कोई इनडिसिप्लिन का मुजाहरा नहीं किया और हर गेम के अंदर पूरी मेहनत के साथ आपने जीतने की कोशिश की
काफी मैचेस में ऐसा हुआ है कि हम बराबर रहे हैं और मैं गेम वॉच करता रहूं। हमारे बच्चों में स्टैमिना बहुत अच्छा, सिर्फ प्रैक्टिस की कमी थी जिसकी वजह से हम एक दो नंबरों से पीछे रहे, और नेक्स्ट ईयर में इसको इंशाल्लाह हमने सीरियस लेना है शुरू से ही, और हमने शेड्यूल बनाया पूरे साल का। अक्टूबर में मैचेस होंगे, यही इंटर टूर्नामेंट होगा कॉलेजेस का, उसमें इंशाल्लाह ताला जो ये साल है इसके अक्टूबर में इंशाल्लाह ताला हम काफी स्पोर्ट्स में जीतेंगे, ईमानदारी के साथ, मेहनत के साथ और लगन के साथ और टीम स्पिरिट पैदा करने के साथ इंशाल्लाह हम फतह हासिल करेंगे। तो आज का दिन कश्मीरियों की जो कुर्बानी है मकबूजा कश्मीर में उनके लिए हमने वक्फ किया, उसकी स्पीच में इंशाल्लाह ताला वहाँ मोटरवे जिस तरह लास्ट टाइम हमने स्पीच की थी उधर मैं अपने ख्यालात का इजहार करूंगा। तो मुझे बड़ी खुशी हुई है, आप सबको बहुत शाबाश इस सारे सिस्टम का जो आपने या जिसका गुजारा किया, और इसका फोटो लिया गया है, ये हमने अपनी ये फोटो जो आज शरीफ साहब ने ये सारा इंतजाम किया है ये हमने वेबसाइट पर चढ़ाना, आप तमाम अपने फोटो वेबसाइट पर देख सकेंगे, और इसमें न पूरा पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया आपकी परफॉर्मेंस देखेगी और आपकी शाबाश करेगी, इंशाल्लाह शाबाश देगी आपको, आपको बहुत मुबारक हो अच्छी परफॉर्मेंस पर। Now, can I recommend you okay, your request to please come on stage and receive a small gift from the management of Askari Cadet College, Karakahar. In the end, I would like to thank you all for being a part of this beautiful and glorious morning assembly program. Stay blessed. Thank you very much. Enjoy your day. Pakistan! Pakistan! Askari Cadet College! आजादी